छुड़वा दो, ये तो बटेरा है। ये ओहो बटेरा की तरह ये बटेरे की नस्ल है। इसको छुड़वा दो यार, गुनाह होगा। चल जाएगा। ये सवाब का काम है। चलो भाई, ये तो सवाब का काम है ना। इसकी जैसे फलती है मैडम। लेकिन कब कह रहा था कि जाल पड़ जाते हैं? आज 2 बंदे घूम रहे थे इसके अंदर, मैंने उसी टाइम नसीब को वो उसने मुझे उसी टाइम में बात की थी। कल मेरे से कितना का टाइम था मेरे ख्याल में। हाँ इधर ही 2, मैं उधर से देखा, मैंने उसको मैंने कहा यार, उसने मुझे कॉल की है। कह रहा यार मैंने 2 बंदे भेजे हैं, वो